नमस्कार फ्रेंड्स। अगर आपको बार बार सर्दी जुकाम हो रहा है, बार बार आपको फीवर हो रहा है, सर दर्द हो रहा है या फिर आपका गला खराब हो रहा है, कोई भी सीज़न हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सर्दी हो, गर्मी हो, बरसात हो, कोई भी सीज़न हो, लेकिन आप बार बार इन्फेक्टेड हो रहे हैं, तो इसका मतलब है कि आपके शरीर की इम्यूनिटी यानी कि रोगों से लड़ने की क्षमता कम हो गई है। और क्योंकि आप बीमारी की स्टेज में हो और आप दवाइयाँ खा रहे हो, उन दवाइयों की वजह से आपका डाइजेशन भी ख़राब हो गया है, टेस्ट ख़राब हो गया है, आप खाना भी प्रॉपरली नहीं खा पा रहे हो, जिसकी वजह से और ज़्यादा वीक हो गए हो। और फिर एक ये कारण हो गया है वीकनेस, आपकी इम्यूनिटी लो होने का। तो बने रहे मेरे साथ और आगे तक वीडियो देखें, क्योंकि मैं आपको कुछ ऐसी होम्योपैथिक रेमेडीज़ बताने जा रही हूँ, दवाइयाँ बताने जा रही हूँ, जिन्हें आप लेंगे तो आपको 100% अपनी बार बार खांसी, जुखाम, बुखार, गला खराब होने की समस्या से भी छुटकारा मिलेगा। और ना ही आपको कोई साइड इफ़ेक्ट होगा, जैसे भूख ना लगना या टॉयलेट के लिए बार बार जाना, बार बार आपको फ्रेश होना पड़े, ऐसी कोई आपके साथ समस्या नहीं होगी। होम्योपैथी में बहुत अच्छी मेडिसिन्स आती हैं जो आपकी इम्यूनिटी को रेज़ कर देती हैं और आपके शरीर को हेल्दी बनाने में आपकी हेल्प करती हैं। आप पेन ले लीजिए और नोट कीजिए। मेडिसिन का नाम है, पहली मेडिसिन ऑसिमम सैंक्टम मदर टिंक्चर या क्यू। दूसरी मेडिसिन टीनोस्पोरा मदर टिंक्चर या क्यू। और तीसरी मेडिसिन रस्टॉक्स मदर टिंक्चर या क्यू। अब इन्हें लेने कैसा है, आप तीनों मेडिसिन्स को ले लेंगे, इनका मदर टिंक्चर ले लेंगे और तीनों को एक साथ मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे। अब करना क्या है, अगर आप बच्चे हैं, आपको बच्चों को देना है, तो इसकी 5-5 बूंदे 3 टाइम निवाए पानी में, ल्यूक वार्म वाटर में आप अपने बच्चे को दीजिए। और अगर आप अडल्ट हैं तो 10 से 15 बूंद निवाए पानी में आप तीनों टाइम लें, तो आपकी इम्यूनिटी बूस्टअप होगी। ना कि खांसी, जुखाम, सर्दी, गला खराब से ही आपको छुटकारा मिलेगा, बल्कि अन्य रोगों से लड़ने के लिए भी आपके शरीर में क्षमता आएगी और आप इम्यूनिटी बूस्ट कर लेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। अगर कोई इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं तो मेरी वेबसाइट homeoblessings.com पर विज़िट करें और फर्दर किसी क्वेश्चन के लिए मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। धन्यवाद।